और लोगों की नजरों में किसी के लिए उनके गुरु पूर्ण है, किसी के लिए परमात्मा पूर्ण है, किसी के लिए धाम जो ऊपर है, जो उनको मरने के बाद प्राप्त होगा, वह धाम पूर्ण है। तो आखिरकार पूर्णता की परिभाषा है क्या? जहां तक पूर्ण की बात है तो पूर्ण ही सर्वव्यापी होता है, सर्वव्यापी ही नित्य, नित्य ही अचल, अचल ही निर्गुण, निर्गुण ही जन्म मरण से रहित, और जो जन्म मरण से रहित होता है वही पूर्ण होता है। और पूर्ण ही दूर से दूर और नजदीक से नजदीक भी वही होता है। और वह इतना नजदीक होता है कि वह आपके अंदर बाहर हर जगह मौजूद होता है। और बड़ी ताज्जुब की बात है, जो आजकल के गुरु हैं वो आपको दूर से दूर तक का ख्वाब दिखाते हैं। वह आपको आपके भीतर जो विद्यमान है, विराजमान है, उसके दर्शन क्यों नहीं करवाते? क्योंकि उन्होंने खुद नहीं किए होते। हमेशा आपके साथ बात की जाएगी, आपको आश्वासन दिया जाएगा कि आपको मरने के बाद वो धाम में लेके जाएंगे। ये तो बड़ी मूर्खतापूर्वक बात है कि भाई जीते जी क्यों नहीं?